एक राजा के राज्य में अंगूर का पेड़ था जिसमें फल लदे हुए थे। एक नीलकंठ चिड़िया प्रतिदिन आकर फल खाती, गिराकर नुकसान करती। ये देख माली ने राजा को चिड़िया का शिकायत कर पकड़वा दिया। चिड़िया बोली, राजा आप मुझे छोड़ दीजिए। राजा बोले, नहीं छोड़ेंगे। चिड़िया, कहा मैं आपको ज्ञान की 4 बातें बताऊंगी, अगर अच्छा लगे तो मुझे छोड़ देना। राजा बोले, ठीक है। पहला, हाथ में आए हुए शत्रु को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। दूसरा, अनजान बात पर विश्वास नहीं करना चाहिए। तीसरा, जो गुजर गया उसको याद करके दुखी नहीं होना चाहिए। महाराज मेरी दम घुट रही है, थोड़ी मुट्ठी ढीली कर दो। जैसी ही मुट्ठी ढीली किया, चिड़िया हाथ से उड़ गई और बोली, चौथी बात, मेरे पेट में 2 हीरे हैं। राजा आश्चर्य में पड़ गया, सोचने लगा हीरे मेरे हाथ से निकल गए। चिड़िया बोली, आप गलत किए, हाथ में आए शत्रु को छोड़ दिया, अनजान बात पर विश्वास करने लगे। मेरे पास हीरे हैं या नहीं, जो गुजर गया उस पर पछताने से कोई फायदा नहीं है और आप पछता रहे हैं। मित्रों, हमें भी गुजरे हुए बातों को याद करके दुखी होने या पछताने से अच्छा है आगे क्या करना है। कहानी अच्छा लगे तो लाइक करके, आप नए मेहमान है तो चैनल को सब्सक्राइब कर